गुड मॉर्निंग माय डियर स्टूडेंट। पिछली क्लास में हमने पढ़ा साउंड ऑफ वॉल्स ई। ओके, कल हमने पढ़ा साउंड ऑफ वॉल्स ई। आज हम फिर से इसको रिपीट करेंगे, ठीक है, कुछ नए वर्ड्स के साथ। तो चलिए आज कौन से नए वर्ड्स हैं साउंड ऑफ वॉल्स ई के देख लेते हैं। सबसे पहले है हैन, HEN, हैन। हैन मीन्स मुर्गी। देन WET, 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 wet मीन्स गीला। जो पानी गिर जाता है तो कुछ सामान गीला हो गया या कपड़े गीले हो गए तो हम गीला हो गया बोलते हैं ना, वो वाला गीला। LEG, लैग, लैग मीन्स पैर, ठीक है। PEG, पैग, पैग मीन्स जब हम कपड़े सुखाते हैं तो उसमें हम जो क्लिप लगाते हैं ना उसको बोलते हैं पैग। ओके, फिर देखिए NET, नेट, NET, नेट, नेट मीन्स जाली, है ना। तो चलिए लिखना स्टार्ट करते हैं। आपको इसी तरह से प्रॉपर लाइन में बोल बोल कर लिखना है ताकि आपको स्पेलिंग अच्छे से लर्न हो जाए, ठीक है। चलिए हम लिखेंगे हैन, है ना। तो लिखना स्टार्ट करेंगे HEN, हैन, ठीक है। HEN, हैन, ठीक है। फिर क्या लिखेंगे वेट, WET, वेट, WET, वेट। फिर LEG, लैग, LEG, लैग, ठीक है। फिर PEG, पैग, PEG, पैग। फिर क्या है लास्ट हमारा NET, नेट, ठीक है। NET, नेट। तो इस तरह से आप इसको अपनी कॉपी में पूरे लास्ट पेज तक लिखेंगे, ठीक है। बोल बोल के लिखना है ताकि आपको स्पेलिंग और इसकी मीनिंग आपको अच्छे से समझ आ जाए। ओके, तो आज आप इसको अपनी कॉपी में लिखिए, नोट कीजिए, ठीक है। बाय बाय।